था था था। तो को उम्मीद है मैं तो छुट्टी का दिन है और मैं बाहर आई ये देखिए पीछे है है और अभी जो ना बड़ी हो गई है कुछ छोटी थी तो आज है ना छुट्टी का दिन है मैंने नहा भी लिया है और ये वाला ड्रेस भी पहना है ये देखे नजर आ रहा है आप लोग को ये वाला ड्रेस मैंने पहना हुआ है तो अभी ये देखिए मैं अपने नाने वाली नानी की जो ज़मीन है उस जमीन पर आई हुई ये देखिए मैंने आप लोगों को दिखाया था कि नाने वाली नानी की जो ज़मीन है उसमें साग है तो अभी वो उन्होंने काट लिया और ज़मीन जो है ना खाली हो गई ये देखिए पीछे मेरे सारी ज़मीन खाली हो गई है तो ये देखिए मेरे पीछे लोग को ग नज़र आ रही है ये भी बड़ी हो गई है कुछ यहाँ पर गंदम कुछ बड़ी है और ये भी मैं आप लोगों को दिखाती हूँ पहले ये देखिए मेरे पीछे ये गन्द बहुत ही अच्छी लग रही है और ये ऐसे है फिर घास की तरह लगती है और ये आप लोग को इसी से, से नजर आ रही है आप लोग को ये नज़र आ रही है ये देखिए कुछ ये बड़ी हो गई है और इसमें से इसमें कुछ साग भी है और कुछ में गंदम भी है ये देखिए आप लोग को ये नज़र आ रही है पहले मैंने आप लोग को दिखाया हुआ था दिखाया था कि ये पहले कुछ छोटी थी लेकिन अभी ये कुछ बड़ी हो गई है और ये देखिए साफ साफ नज़र आ रही है कि पहले जैसे छोटी होती है तो भी नज़र आता है कि अभी ये छोटी है लेकिन अभी ये बड़ी होगी है तो ये नज़र आ रहा है यहाँ पर जहाँ पर जो है न बच्चे भी आए हुए हैं लेकिन अभी ये शोर नहीं मचा रहे क्योंकि पहले मैंने ये कहा हुआ है कि शोर नहीं मचाए तो ये शोर नहीं मचा रहे लेकिन यहाँ पर आए हुए हैं और आप लोग को आवाज़ आ रही होगी कि बच्चे अभी यहाँ पर खड़े हुए हैं और घास काट रही है मैं घर के सामने ही पहुँचने वाली हूँ और ये भी यहाँ पर घास काट रही है तो इधर से ये देखिए हम घर के साथ ही पहुँचने वाले हैं तो अभी घर चलते हैं और घर चल कर अपने दादाजी का चूल्हा दिखाती हूँ और अभी घर चलते हैं और घर चल कर मैं आप लोगों को दिखाती हूँ अपने दादाजी का चूल्हा और साथ साथ मैं अपने आप लोग को होमवर्क भी दिखाऊँगी ये देखिए यहाँ पर लकड़ियाँ रखी हुई है और घास में जैसे बकरियाँ चल जाती हैं तो इसलिए यहाँ पर लकड़ियाँ दादी जी ने रख लिया है तो अभी चलते चलती है घर और ये देखिए चारों तरफ घास की चारों तरफ यहाँ पर लकड़ियाँ रखी हैं और जैसे ये एक खजूर का दरख्त है और ये बहुत ही बड़ा ये देखिए यहाँ पर बहुत ही ज्यादा लकड़ियाँ और यहां पर भी है और यहाँ पर भी ये दरख्त है और इधर से हम गेट के सामने पहुंच गए हैं और अभी घर चलते हैं घर चलकर दादाजी का चूल्हा दिखाती हूँ